दोस्तों मैंने बहुत बार ऑफ रोडिंग किंग महिंद्रा थार को बहुत सारी गाड़ियों के साथ ऑफ रोडिंग कराया है, लेकिन आज कुछ अलग करते हैं। तो चलो जल्दी से लैम्बोर्गिनी और महिंद्रा थार में वाटर ड्राइव टेस्ट कराते हैं, क्योंकि आप ही की तरह एक भाई ने कमेंट किया था कि भाई प्लीज मुझे किसी भी तरह करा के लैम्बोर्गिनी और महिंद्रा थार में वाटर ड्राइव टेस्ट दिखाओ प्लीज। तो चलो जल्दी से इन दोनों में वाटर ड्राइव टेस्ट शुरू करते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले ये ऑफ रोडिंग किंग महिंद्रा थार जिसकी भी फेवरेट है वो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों इस महिंद्रा थार का तो पानी में जवाब ही नहीं है, और ये लैम्बोर्गिनी शुरू तो बिल्कुल सही चल रही थी, लेकिन जैसे ही पानी का प्रेशर पड़ा तो इसका पीछे वाला बोनट ही टूट गया। वैसे आपकी फेवरेट गाड़ी इन दोनों में से कौन